सब्सक्राइब दबाकर बेल आइकन दबाना ना भूलें। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आसिम पठान आपका वेलकम करता हूं आपके चैनल अलीगढ़ बजीज एंड फिंचेस में। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मेरे पास कुछ लोगों की डिमांड आई थी ये पूछने के लिए कि वो बजीज पैरट रखना चाहते हैं तो वो सेपरेट केज में रखें 1 बाय 1 या फिर कॉलोनी बनाएं। तो इस टॉपिक पर आज बात होगी फ़ायदे और नुकसान के ऊपर। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आपने रखे हुए हैं तो आपको पता लगेगा कि आप ठीक कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, या फिर आप रखना चाहते हैं तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आप सेपरेट केज में बजीज रखें या फिर एक कॉलोनी में बजीज रखें। तो हम जो बात करेंगे वो नॉर्मल बजीज की बात करेंगे, जो आपको सामने नज़र आ रहे हैं, जो आप इस टाइम देख रहे हैं, ये नॉर्मल बजीज कहलाते हैं। इसमें कोई भी एग्जीबिशन या हेलीकॉप्टर या होमोग्रोम बजीज नाम का इसमें कोई भी बजीज नहीं है। सारे बजीज इसमें नॉर्मल बजीज हैं जिनका प्राइस भी सबका मोस्टली सेम ही होता है। तो दोस्तों, इस तरीके के बजीज अगर आप रखना चाहते हैं तो मैं सबसे पहले बात करूंगा कॉलोनी के ऊपर। कॉलोनी क्या होती है दोस्तों? कॉलोनी उसको कहते हैं जहां पर बहुत सारे बर्ड्स एक ही जगह पर रहें, एक साथ खाना खाएं, एक साथ उनकी मटकियां लगी हुई हों या बॉक्स लगे हुए हों, एक साथ उनका सारा शेड्यूल एक ही साथ हो। जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, सारे बर्ड्स एक साथ उड़ते हैं, सारे बर्ड्स एक साथ खाते हैं, तो इसको हम बोलेंगे कॉलोनी, जिसके अंदर एक साथ बर्ड रखे जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों दूसरी चीज़ आती है सेपरेट केज की। सेपरेट केज किसको कहते हैं? सेपरेट केज कहते हैं दोस्तों जहां पर एक पेयर एक ही पिंजरे के अंदर रखा जाता है, छोटे छोटे पोर्शन होते हैं। तो दोस्तों, सेपरेट केज के बारे में अभी बात करते हैं। पहले मैं ये ट्रे जो है सीड मिक्स के, इसको मैं नीचे रख देता हूँ क्योंकि बर्ड्स इस टाइम डिस्टर्ब हो रहे हैं। तो दोस्तों, सेपरेट केज मैंने आपको बताया कि सेपरेट केज उसे कहते हैं जहां 1 बाय 1 केजेस के पोर्शन बने हुए हों और हर एक केज के अंदर एक पेयर होता है, एक मेल एक फीमेल। तो इस तरीके के जो केजेस होती हैं उसको हम सेपरेट केज बोलते हैं। सेपरेट पेयर के लिए वो होता है, तो उसके अंदर भी ब्रीडिंग कराते हैं लोग। और ये कॉलोनी नज़र आ रही है, इसके अंदर भी ब्रीडिंग होती है। तो दोस्तों, इन दोनों के फायदे और नुकसान ये होते हैं। पहली बात ये होती है कि सेपरेट केज के अंदर आपको पता होता है कि आपने कौन सा पेयर लगाया है। अगर आपको रेड आइज का पेयर रखना है तो आप मेल फीमेल रेड आइज का रखेंगे, या एल्बिनो लिटूना रखना है तो उसके अकॉर्डिंग आप उनका पेयर लगाएंगे। सेपरेट केज में दोस्तों आप अपनी मर्जी से पेयर लगा सकते हैं, किसी भी मेल किसी भी फीमेल का। अब इसमें हम कॉलोनी का नुकसान बोलते हैं। सेपरेट केज में तो आप अपनी मर्जी से लगा सकते हैं, लेकिन कॉलोनी में आप अपनी मर्जी से नहीं लगा सकते। कॉलोनी में पेयर खुद बनता है, जो उसको मेल फीमेल इंटरेस्टेड होते हैं वही आपस में पेयरिंग कर लेते हैं। अब दोस्तों, खुद पेयर बनने का भी एक फ़ायदा यह है कि वो ब्रीड बहुत अच्छी करते हैं और लंबे टाइम तक उनका पेयर बना रहता है। और जो अगर आप अपनी मर्जी से पेयर बनवाते हैं सेपरेट पोर्शन में तो वो पेयर तो बन जाता है, लेकिन काफ़ी टाइम लग जाता है बनने में। बहुत लेट पेयर बनते हैं और फिर ब्रीड इतनी ख़ास नहीं करते वो, जितनी ख़ास उनको करनी चाहिए, जो कि खुद से पेयर बनता है। कॉलोनी के अंदर दोस्तों फ़ायदा ये होता है कि एक दूसरे पेयर को देखकर नया पेयर बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत जल्दी ब्रीडिंग स्टार्ट हो जाती है। जैसे कि आपने कहावत सुनी है, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, तो वही मामला इनके साथ होता है। एक पेयर अगर ब्रीडिंग पे होता है तो पूरी कॉलोनी ब्रीडिंग पे आ जाती है। अब दोस्तों, अगले पॉइंट पर आते हैं। अगला पॉइंट में ये है कि आपके जो बजीज हैं, मान लीजिए किसी पेयर को कोई बीमारी लग गई, कोई प्रॉब्लम आ गई, या वायरस लग गया, या कोई इन्फेक्शन उसको ऐसा हो गया कि दूसरों को लग सकता है। तो मान लीजिए अगर एक पेयर को प्रॉब्लम हुई है या फिर एक पीस को प्रॉब्लम हुई है तो वो उसी केज तक वो लिमिट रहेगी। उसी केज में वो पेयर जो होगा मर जाएगा या फिर कोई प्रॉब्लम में वो ख़राब हो जाएगा। बाकी के जो पेयर होंगे वो ठीक रहेंगे। ठीक इसलिए रहेंगे क्योंकि कभी भी जो बीमारी लगती है वो पानी से लगती है। अगर एक बीमार परिंदा पानी पीता है उस कॉलोनी के अंदर, तो बाकी के जो परिंदे उसके झूठा पानी पीते हैं तो उनको भी वो प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप समझ गए होंगे कि कॉलोनी के अंदर जो बीमारी बहुत जल्दी लगती है, लेकिन सेपरेट केज में इतनी जल्दी बीमारियां नहीं फैलती हैं। आप उसको वहीं के वहीं कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसका एक कॉलोनी के अंदर अगर इसका बचाव क्या है, इसका बचाव कॉलोनी के अंदर ये है कि आप दिन में कम से कम 2 से 3 बार पानी चेंज कर दें, तो आप काफ़ी हद तक इन बीमारियों से बचा सकते हैं अपने परिंदों को। इसके अलावा दोस्तों बात आती है खर्चे पर। खर्चे में दोस्तों अगर देखा जाए, सेपरेट केज अगर आप अपने पास 50-60 पेयर रखना चाहते हैं या 100 पेयर रखना चाहते हैं तो आप समझ लिए कि आपको 50-60 पोर्शन बनाने पड़ेंगे। और उसमें कितनी सारी जाली लगेगी और कितना सारा उसमें एंगल वगैरह लगेगा और कितना सारा उसमें बर्तन लाने पड़ेंगे आपको उसके। तो उसमें कितना सारा आपको टाइम लगेगा उसमें कि सब चीज़ करने में, और फिर खर्चा करना पड़ेगा। कॉलोनी जो होती है वो सस्ती बनती है, एक ही बार में बन जाती है क्योंकि बीच में पोर्शन बनाने नहीं होते हैं, ओपन स्पेस होता है, सारे बर्ड एक साथ छोड़ने होते हैं, तो आपको उसमें खर्चा बहुत कम आएगा कॉलोनी में। लेकिन सेपरेट केज महंगा बनता है।
दोस्तों अब बात आती है टाइम पर, क्योंकि टाइम आजकल हर किसी पर नहीं होता, सब लोग कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होते हैं अपने दूसरे प्रोफेशन में। तो टाइम के लिहाज से सबसे बेस्ट होती है कॉलोनी। आप 100 क्या आप 200 पेड़ भी रख सकते हैं एक ही कॉलोनी में। एक ही बार उसमें खाना रखना होता है और एक दो बार जो दिन में पानी चेंज करना है वो एक साथ चेंज कर देना होता है आपको। तो आपको इसमें टाइम बहुत ही कम लगता है। अगर आप सेपरेट केज में बर्ड रखे हुए हैं तो आप सोचिए कि आपको कितने सारे उनके केजेस में बर्तन होंगे जिनको बार बार बर्तन आपको निकालने होंगे, और उसमें पानी रखना होगा या फिर सीड मिक्स रखना होगा या फिर सॉफ्ट फूड रखना होगा। तो आपका पूरा दिन इसी में निकल जाया करेगा। तो आप सोचिए कि 100-200 पेड़ के लिए आप अपना जो टाइम है, अपनी जो लाइफ है वो आप इसी में लगा देंगे, जो कि टाइम जो होता है बहुत ज़्यादा प्रेशियस होता है आपके पास। इसके अलावा और भी बहुत सारे काम होते हैं लाइफ में। तो इस पर्पज़ से आपको जो है कॉलोनी ज़्यादा बेस्ट रहेगी, और रिजल्ट भी कॉलोनी के अंदर और सेपरेट केज के मुकाबले अगर चिक्स की क्वांटिटी देखी जाए तो लगभग बराबर रहती है। बस थोड़ी सी केयर करनी होती है, ये चेक करना होता है कि कहीं फाइट तो नहीं हो रही, और कोई नया पेयर लाके नहीं छोड़ेंगे तो बिल्कुल फाइट नहीं होगी, पुराने पेयर होंगे बिल्कुल फाइट नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों जो मेडिसिन या फिर कोई सप्लीमेंट वगैरह अगर आप अपने बर्ड्स को देते हैं तो सोचिए अगर 100 पेयर हैं तो 100 पेयर को आपको 100 जगह देना होगा, तो काफ़ी ज़्यादा खर्च होगा। यही सप्लीमेंट अगर आप या यही मेडिसिन अगर आप एक ही कॉलोनी के अंदर रख देंगे तो वो बहुत ही कम में काम हो जाएगा और सारे बर्ड्स में वो चीज़ काम आ जाएगी। दोस्तों अब बात करते हैं परिंदे की साइज़ की। अगर आप कॉलोनी में रखेंगे तो दोस्तों आपका परिंदा जो होगा उसका साइज़ बहुत अच्छा रहेगा, और सेपरेट केज में अगर आप अपने बर्ड को रखेंगे तो उसका साइज़ इतना अच्छा नहीं होगा। दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पे आप सामने वाला पेयर देख सकते हैं, ये कॉलोनी का पेयर है मेरा, और माशाल्लाह देखें नर का साइज़ देखें और मादा का साइज़ देखें, जो दोनों मेल फीमेल हैं इनका साइज़ आपको अच्छा लग रहा होगा। इनकी टेल देखें, पूरी टेल है, कहीं से टूटी भी नहीं है। इसकी वजह ये होती है दोस्तों इसमें स्पेस अच्छा होता है कॉलोनी में, और एक जगह से दूसरी जगह फ्लाई करने के लिए जगह होती है और अच्छी तरह उसमें फ्लाई करते हैं। जितना फ्लाई करते हैं उतनी इनकी भूख बढ़ती है और इनकी मसल्स खुलती हैं। जितनी मसल्स खुलेगी भूख लगेगी उतना अच्छा ही खाते हैं, और खाने के बाद इनके अंदर जो जाहिर सी बात है न्यूट्रिशन पूरी मिलती है फिर, तो इनका जो साइज़ होता है वो गेन रहता है। यही चीज़ अगर आप देखेंगे सेपरेट केज के अंदर परिंदा खा पी के बैठ जाता है, उसका साइज़ नहीं बढ़ता है, छोटा साइज़ रहता है और फैट उसमें बढ़ने लगता है। और जो कॉलोनी का बर्ड होगा उसका साइज़ अच्छा होगा लेकिन फैट नहीं होगा। और दोस्तों इसके अलावा मामला ये होता है जो कॉलोनी का जो बर्ड होता है उसका डाइजेशन अच्छा रहता है फ्लाई करने की वजह से, और एक दूसरे को देखकर ये नई नई चीज़ें खाने का सीख जाते हैं। मान लीजिए कुछ बर्ड की हैबिट होती है कुछ सॉफ्ट फूड ना खाने की, तो वो दूसरे बर्ड को देखकर सीख जाते हैं और वो भी सॉफ्ट फूड खाना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन दोस्तों जो सेपरेट केज होते हैं उसके अंदर परिंदों को नई सीड की आदत डालना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, नई डाइट वो एकदम से नहीं कैच करता। लेकिन कॉलोनी में ये होता है अगर एक दो परिंदे ऊपर से उतर के आ जाते हैं खाने के लिए तो उनको देख के बाकी के परिंदे भी उसमें खाना स्टार्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से वो भी खाना सीख जाते हैं। और दोस्तों विंटर के अंदर जो आप बल्ब वगैरह लगाते हैं सेपरेट केज में आपको बहुत सारे बल्ब लगाने पड़ेंगे, तो बहुत सारा खर्चा होगा बिजली का, और यही चीज़ कॉलोनी में होगी तो एक दो बल्ब में काम चल जाएगा, आपका पैसा बचेगा बिजली का। और दोस्तों वैसे भी ये जो परिंदे होते हैं ये झुंड में रहना पसंद करते हैं, और जितना झुंड में रहते हैं उतना ही खुश रहते हैं और अच्छी ब्रीड करते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।